अस्सलामुअलैकुम माय डियर व्यूअर्स। क्या हाल है, कैसे हैं आप लोग? फ्रेंड जल्दी से बता दो ना, हरी फरक रेसिपी। ये आज मैं बना रही हूँ मुर्गी के पंजों का सूप। इसके लिए मैंने जस्ट लिटिल 1 to 2 टीस्पून ऑयल में मैंने ये गरम मसाला डाल दिया है। मैं फ्राई कर रही थी थोड़ा सा, इसके बाद मैं डालूँगी इसके बाद ही मैंने डाल दिया है अदरक लहसुन का पेस्ट। इसको अच्छे से फ्राई कर लेंगे। ठीक है जी। इसको फ्राई करने के बाद फिर मैं इसमें डाल दूँगी मुर्गी के धुले हुए साफ़ किए हुए बिल्कुल पंजे। उसका भी तरीका मैं आपको बता दूँगी कभी इंशाअल्लाह ताला जल्दी। ना उसी ये मैं इसमें डाल रही हूँ मुर्गी के पंजे। ठीक है जी। ये बहुत टेस्टी होते हैं, बहुत अच्छे होते हैं। ये आपकी नज़ले, खांसी, सीने ख़राब के लिए, स्पेशली ये टांगे हैं तो ये टांगों के लिए बहुत बेहतरीन होते हैं। आपके पैरों में अगर दर्द रहता है तो आप प्लीज़ इसको लगा के इसका सूप बना के पिएं, ऐसा सालन बना के खाएँ। ठीक है जी। मेरा तो ये फेवरेट है, मैं तो बहुत शौक़ से खाती हूँ। अच्छे से इसको मैं अदरक लहसुन में फ्राई करूँगी। उसके बाद ही मैं डाल रही हूँ सॉल्ट एंड ये ब्लैक पेपर। ये सॉल्ट ब्लैक पेपर का मेरा बॉक्स है, ये इसमें सॉल्ट है, इसमें बॉक्स है, इसके 2 ये हैं और ये बन भी जाते हैं। ये मैं आसानी से ईजी रहता है। देन मैं ऐड करूँगी मैं हल्दी। ये हल्दी चली गई। हल्दी इज़ वेरी वेरी बेनिफिशियल फॉर योर हेल्थ। हल्दी के बाद ये मेरे पास 1 प्याज है जो मैंने इसके टुकड़े काट लिए, ये डाल देना। ये सिर्फ हमें इसका जूस चाहिए, अरक चाहिए। प्याज इज़ आल्सो वेरी बेनिफिशियल। नज़ले, खांसी, बुखार, हर चीज़ें बहुत अच्छी होती है, इसलिए मैंने इसको कोई काटा नहीं है क्योंकि हम सूप बना रहे हैं ना। ठीक है जी। ठीक है। अच्छा, अब जो मेरा मेन इंग्रेडिएंट होता है ना इसके अंदर, वो होता है मेरा, आप मैगी का साशे डाल सकते हैं या आप डाल सकते हैं जो कनौर की यखनी आती है ना, उससे एक साशे डाल दें आपने। ठीक है, उसमें पानी छोड़ दें आप। ये देखिए इंस्टेंट साशा आता है ना यखनी का, वो मैं डाल रही हूँ। इसको मिला के अच्छे से मिक्स कर लें। बस अब आप इसमें देखिए मसाला भून चुका है क्योंकि इसने तेल छोड़ दिया। पानी डाल दूँगी इसमें अपना। नाउ सी, कि मैं इसमें पानी ऐड कर रही हूँ, अच्छा खासा मीठा पानी आप ऐड कर दें। ठीक है जी। इसको उबाल आने दें। उबाल आ जाएगा तो फिर हम इस पर हल्की आंच कर देंगे बिल्कुल, ताकि पक पक के काफ़ी नीचे तक फुल भर दिएगा पानी। छोटी देख ये मेरी खैर, तो इससे क्या होगा कि सारा अपना ये अर्क छोड़ देगा। और जब ये गल जाएंगे ना ये पंजे, तो इसको पकाएं 1-2 घंटे, 1.5 घंटा, जितना भी आपको पकाना, जितनी देर पकाएंगे उतनी देर उसका फ़ायदा है। और फिर आप इसमें डाल दें ब्लैक पेपर, सॉल्ट कम लगे तो वो डाल के पी लीजिएगा आप। इसको छान लीजिएगा, छानना चाहें तो। मर्ज़ी है आपकी, छानना चाहें छानें, नहीं छानना नहीं छानें, नहीं छाने आप, इट्स अप टू यू। ठीक है जी। चाहें तो आप इसमें थोड़ा ज़ीरा डाल दें, सौंफ डाल दें, धनिया डाल दें,
हर चीज़ के फ़ायदे हैं, हर चीज़ के, कोई भी चीज़ ऐसी नहीं है जो बेफ़ायदा हो। तो हर चीज़ बेनिफिशियल है आपको, उसके लिए मैं भी डाल दूँगी इसके अंदर थोड़ा सा ज़ीरा और सौंफ धनिया डाल दें चाहे तो आप, नहीं तो ये रेडी हो जाएगा ऐसे ही, ठीक है जी। और जब ये रेडी हो जाएगा तो इंशाल्लाह मैं इसकी पिक अपलोड करूँगी साथ ही इसके। हरा धनिया डाल देंगे लास्ट में, जो लोग डालना चाहें तो, ठीक है जी। ओके जी। हाँ लेट्स सी, देखिए ये आपका, ये मेरा सूप जो है वो रेडी है। बहुत पका है, बहुत पका है। इसको मैंने 3 से 4 घंटे तो पकाए ही है। देखें बिल्कुल इसका, देखें इसने ऑयल भी छोड़ दिया, इस पे ऑयल है। और देखें ये भी जो है मुर्गे के पंजे हैं वो गल चुके हैं, ठीक है ना। इनके गलने का ही वेट करना होता है। और जितनी मिर्ची आप पकाएं आप, ठीक है जी। तो जी बहुत बहुत शुक्रिया आपका, ज़रूर बनाइए, ट्राई कीजिए, फिर मुझे बताइएगा कैसे लगे आपको, ठीक है। इंशाल्लाह फिर मुलाकात होगी किसी न्यू रेसिपी, किसी न्यू व्लॉग, किसी न्यू मस्ती के साथ। ओके, दुआ में रखिएगा, टेक केयर, अल्लाह हाफ़िज़।